स्मार्ट वॉच का नया स्टॉक आ गया है। एयरबड्स भी आपको जो है कलरफुल में आ गए हैं। कैमरा आगे करो भाई, दिखाओ। कलरफुल में देखिए आपको ग्रीन कलर में ये मिलेगा। एक नंबर का माल है, टेस्टेड है, ओके है, कोई भी शिकायत रहेगी तो तुरंत ही काउंटर पे ही चेक करके वैसे आपको मिलेगा। इसमें आप कलर जो चाहेंगे, ब्लैक कलर, व्हाइट कलर, ब्लू कलर और ग्रीन कलर, 4 कलर आपको मिलेंगे। M19 भी मिलेगा, नया स्टॉक आ गया, जिन भाई को चाहिए वो मिल जाएगा। सस्ते में सस्ता है, 250 रुपए में है। M10 आपको मिलेगा मात्र 220 रुपए में, ये भी आप ले सकते हैं। एक ईयरबड्स ये आया है, ये विदाउट रबड़ वाला है, ये 299 का है, 299 का है। जिन भाई को चाहिए वो ले सकते हैं। धन्यवाद।